आ गई थी सर। मैं तो उसे वापस ले जाना चाहता था। तुम कौन होते हो उसे ससुराल ले जाने वाले? सर नीलेश मेरा दोस्त है सर। सर उसने मुझसे बोला था शीतल को वापस लाने के लिए सर। सर इस बात को लेकर मेरा विनय से झगड़ा भी हुआ सर। मैंने उसे नहीं मारा सर, मैं सच बोल रहा हूँ सर, मैंने उसे नहीं मारा। तुमने नहीं मारा तो क्या नीलेश ने मारा? और फिर नीलेश ने क्या विनय की लाश उस पानी के टंकी में डाल? मुझे नहीं मालूम सर, लेकिन मैंने नहीं मारा सर। फिर किसने मारा? सर मैं नहीं जानता सर, लेकिन सर मैंने एक आदमी को देखा था सर, जो विनय के टेरेस पर सर पानी की टंकी में झांक रहा था सर, बार बार। सर इसके अलावा मैंने कुछ नहीं देखा सर, मैं सच बोल रहा हूँ। उस आदमी को पहचान सकते हो क्या? नहीं सर नहीं सर, उसकी पीठ मेरी तरफ थी सर, मैं उसे देख नहीं पाया। मैं सच बोल रहा हूँ सर, मैंने उसे नहीं मारा सर। सचिन पता लगाना पड़ेगा है कौन वो आदमी जो पानी की टंकी में झांक कर देख रहा था बार बार। और फिर इस शीतल के पति नीलेश से भी मिलना पड़ेगा। नीलेश काय झालं? क्या हुआ? आज नीलेश घर में नहीं है तो सभी लोग उसी को पूछ रहे हैं। कौन हो आप लोग? हम सीआईडी से। सीआईडी? नीलेश कौन? बाहर गया। कहाँ गया? बता कर नहीं गया। ठीक है, आप उसका फोन नंबर दे दो। हमें याद नहीं है। आपके मोबाइल फोन में से हमारे पास तो मोबाइल ही नहीं है। शपथ। अच्छा, इतना बड़ा घर है और आपके पास मोबाइल फोन नहीं है? ठीक, जरा तलाशी लो घर की, कहीं छुप के तो नहीं बैठे? तलाशी? अरे जरा बात करिए।